जी अस्सलाम वालेकुम। हाँ जी दोस्तों, क्या हाल चाल है जी? सारे भाई ठीक ठाक हैं। लो जी प्यारे भाई, फ़िरोज़पुरी जोड़े का आप शौक़ करें, आपको नरमादी का पकड़ के शौक़ करवाते हैं, मज़ा आएगा इंशाअल्लाह ताला। आँखों का, पर पल्ले का। जी ब्रदर, ये शौक़ करें ज़रा, आँख का देखें, आउट क्लास स्टैंडर्ड की आँख है। ये फ़ीमेल है, प्योर हालत में फ़िरोज़पुरी फ़ीमेल है। और ये पल्ला देखें, ठीक है जी। ये दुम है ब्रदर, ये पंजे हैं। और ये फिर आँख देखें, जी ब्रदर, ये नर की आँख का शौक़ करें आप, ठीक है जी। ये नर है। तो मेरे भाई पल्ला देखें आप, आउट क्लास स्टैंडर्ड का पल्ला है इसका। ये दुम है और ये पंजे। नर का कलर देखें आप। अब मैं छोड़ के शौक़ करवाता हूँ। जी ब्रदर, ये शौक़ करें ज़रा आप, ठीक है जी। जिस भाई की समझ में आए मेरे साथ रब्ता करे। लोकेशन लाहौर शहर, कारगोवाल पाकिस्तान मेरे भाई हो जाएंगे। फ़िरोज़पुरी।